दंडवत बंदन अनेक बार सर्व कला समरथ डोलन तेरा कौ प्रभु नानक दे कर हथ ज्ञान अंजन गुर दिया अज्ञान अंधेर विनाश हर कृपा ते संत भेटिया नानक मन परगास याही कुल ते प्रगट होए ताही कुल को नाम पुन द्वादस गुरिंद कौ मेरी है प्रणाम। परम सत्कार जोग सतगुरु जी दे पावन पवित्र दरबार विच बैठी हुई साध संगत जीओ अपनियां मन बिरतियां नूं एकागर करन दे लई रसना नूं पवित्र करन लई एक वारी सारे ही रल के आखिए धन श्री सतगुरु जगजीत सिंह सच्चे पातशाह। सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी दा पावन पवित्र इतिहास साहब जी लड़ीबद्ध श्रवण कर रहे से। इतिहास दे विच प्रसंग चल रहा से माता गंगा जी दा। प्रसंग इत्थों तक पहुंचा है कि बाबा बुढ़ा जी ने माता गंगा जी नूं वरदान दिता ते वरदान लैके माता गंगा जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हुए। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी ने लिखा है कि 1651 संमत 21 अस्सू नूं बाबा बुढ़ा जी ने माता गंगा जी नूं वरदान दिता सी। परसों इत्थों तक कथा पहुंची सी, अज इत्थों अगे मैं प्रारंभ करदा। धन धन सत गुर के सिख तुम सेवत बांछत देवत दान कर बंधन पुन पुन कर बंधत हर खत और कर कीन पयान। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखते ने उस वेले माता गंगा ने बाबा बुढ़ा जी नूं आख्या है कि तुसी सतगुरु दे धनता दे योग सिख हो, जो कोई मंगदा है उही तुसी वरदान देंदे हो। इस तरह कह के माता गंगा जी ने बाबा बुढ़ा जी दे चरणा दे उत्ते बार बार नमस्कारां कीतियां ने और फिर बहुत ही ज्यादा प्रसन्न होके अपने घर दे वल तुर पए ने। किस तरीके दे नाल वार्ता वापरी इस नूं करतार सिंह जी क्लास वाले ने अपनी सरल कविता दे विच इस तरह बयान कीता। लिखिया पोथियां दे विच खोल के यों जदों पृथ्वीए बचन अलाया सी गुरु अर्जन देव दी सुन दासी माता गंगा नूं जाए सुनाया सी। माता गंगा नूं सुनदिआं दुख लगा सतगुरां नूं उस बताया सी गुरां पुत्तर दा वर लैण खातर जाओ बाबे जी पास अलाया सी। माता गई लगे बदे नाल लैके बाबे मूहों सराप कढ़ाया सी गुरु क्या नूं पाजड़ पई किथों सहज सुभा ही तीर चलाया सी। दूजी वार गई बण पते हारी दूजी वार गई बण पते हारी हीला आपे गुरां सिखाया सी चाटी लस्सी दी रोटियां मिसियां लै रुग गंडियां छिल रखाया सी। लस्सी पी होया खुश खाए रोटी लस्सी पी होया खुश खाए रोटी गंडे तोड़ बाबा मुस्काया सी
ਇਉਂ ਵੈਰੀਆਂ ਦੇ ਫੜ ਸਿਰ ਤੋੜੂ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਦਾ ਹੋਏ ਬਲੀ ਬਤਾਇਆ ਸੀ। ਮਾਤਾ ਵਰ ਲੈ ਕੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ, ਮਾਤਾ ਵਰ ਲੈ ਕੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ, ਰੁਖ ਪਿਛਾ ਨੂੰ ਫੇਰ ਪਰਤਾਇਆ ਸੀ। ਕਰਮੋ ਸੁਣ ਹੋਈ ਦੁਖੀ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘਾ, ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦ ਵੀ ਸੋਗ ਮਨਾਇਆ ਸੀ। ਗ੍ਰੰਥਾਕਾਰ ਭਾਈ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਲਾਸ ਵਾਲੀ ਏ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਤਾ ਤੇ ਵਰਦਾਨ ਲੈ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਰਮੋ ਨੂੰ ਤੇ ਪ੍ਰਿਥੀ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਗ ਮਨਾਇਆ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵਰਦਾਨ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਵਰਦਾਨ ਲੈ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵੱਲ ਤੁਰ ਪਏ। ਤਤ ਛਿਨ ਮਿਲੇ ਦਾਸ ਗਣ ਦਾਸੀ, ਬਿਗਸਤ ਬਦਨ ਦੇਖ ਸੁਖ ਮਾਨ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਨੇ ਪਛਾਣ ਹੀ ਖਿਲਾਰਿਆ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਵਰਦਾਨ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾਸੀ ਤੇ ਦਾਸਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਮਾਤਾ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਤਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਵੱਲ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਚਿਹਰਾ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਕਹੋ ਮਾਤ ਬਾਛਤ ਅਬ ਪਾਇਓ, ਸੇਵੇ ਭਲੀ ਭਾਂਤ ਹਿਤ ਠਾਣ। ਦਾਸਾਂ ਨੇ ਤੇ ਦਾਸੀਆਂ ਨੇ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹੇ ਮਾਤਾ ਜੀ, ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਮੁਰਾਦ ਇਸ ਵਾਰੀ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਾਰੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ। ਸਭ ਕੋ ਤੀਰਜ ਦੇ ਕਹਿ ਮ੍ਰਿਦ ਬਚ, ਆਈ ਰਾਮਦਾਸਪੁਰ ਥਾਨ। ਕਵੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਿੱਠੇ ਬਚਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰ ਹਿਲਾਇਆ ਹੈ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਜੀ ਨੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਰਾਮਦਾਸਪੁਰੀ ਦੇ ਵੱਲ ਚੱਲ ਪੈਣ। ਸਭਨ ਗੁਰੂ ਕੋ ਧਿਆਨ ਤਾਰ, ਕਰ ਮਹਿਮਾ ਚਰਨ ਕਰ ਬਿਨ ਬਖਾਣ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਦੌੜ ਗਈ ਹੈ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਾਨੋ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਧਿਆਨ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਮਨ ਹੀ ਮਨ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੇ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਮਾਤ ਗੰਗ ਬਰ ਲੀਨਸ, ਤਿਸ ਦਿਨ ਸੁਤ ਚਾਹਤ ਸੋ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਗ੍ਰੰਥਾਕਾਰ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵਰਦਾਨ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਸੇ ਹੀ ਦਿਨ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਤਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਕਰ ਤੇਹ ਥਲ ਪਹੁੰਚੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਬ੍ਰਿਧ ਕੋ ਧਿਆਨ ਧਰਾਏ। ਕਵੀ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਵੇ, ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਲਸਾ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੀ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਔਰਤ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਜਿੱਦਣ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਨੂੰ ਵਰਦਾਨ ਮਿਲਿਆ, ਉਦਨ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰੇ, ਔਰ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਦੇ ਧਿਆਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਨ ਕਰੇ। ਕਰ ਅਰਦਾਸ ਆਹਾਰ ਸੁਬੰਟੈ, ਨਿਜ ਕਰ ਤੇ ਸਭ ਸੇਵ ਕਰਾਏ। ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਫੇਰ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੈ ਉਹ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸੇਵਾ ਉਸ ਮਾਈ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਬੀਬੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੋਵੇ। ਨੰਦਨ ਬਾਛਤ ਨੰਦਨ ਪਾਵੈ, ਆਵਲੋ ਫਲਦਾਇਕ ਵਹਿ ਥਾਏ। ਗ੍ਰੰਥਾਕਾਰ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਜੇਕਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਉੱਥੇ ਕਾਮਨਾ ਨੂੰ ਧਰ ਕੇ ਜਾਵੇਗੀ ਤੇ ਜੇਕਰ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੰਗ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਉਸਦੀ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੰਗ ਜ਼ਰੂਰ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਆਵਲੋ ਫਲਦਾਇਕ ਵਹਿ ਥਾਏ। ਕਵੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਫਲਾਂ ਦਾ ਦਾਨ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਵਰਦਾਨ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਵੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਰਦਾਨ ਹੁਣ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਐਸੀ ਕਰਾਮਾਤ ਵਾਲੀ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ।
हुण ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी ये कहना चाह रहे ने कि वो जगह ते गुरुद्वारा बनिया होया हुण भी कई माइयां बीबियां इसे तरीके का प्रसाद पानी तैयार करके पुत्र दी कामना दे वास्ते उत्थे जांदियां ने ते अजे तक भी मानो के सतगुरां दी ते सतगुरु दे महान सिख बाबा बुढ़ा जी दी बरकत है कि उन्हां दे मन दियां मुरादां पूरियां हुंदियां ने। ग्रह लग आवत गंगा पग सो थकत पाई बहु मृदल शरीर। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखते ने कि अपने घर नू माता गंगा जी तुरे आंदे ने पर बहुत ज्यादा वो थक चुके ने क्योंकि माता जी का शरीर बड़ा कोमल। असन खान पुन कीन कुछ नह सूके आदरन पीनो नीर। क्योंकि सवेर तो लैके माता गंगा जी ने कुछ भी खादा नहीं सी इस करके भुख भी बड़ी तेज लगी हुई सी। इस तो इलावा पानी दी घुट तक भी माता जी ने पीती नहीं सी इस करके मानो के पानी तो बगैर माता जी दे बुल भी सुक रहे सन। चरण अरन अत रुदर चोवत जन लपटी तूर अंग अर चीर। कवि जी लिखते ने कि माता जी दे चरणा दे विचों मानो के खून चोरिया सी और इस तो इलावा माता जी दा सारा जरा शरीर ते कपड़े ने ना वो धूल मिट्टी दे नाल परे हुए सन। छोदत त्रिखत पुन श्रम बहोवा तउ प्रेम ते तजी ना तीर। कवि जी कहंदे ने के भावे माता जी नू बड़ी भुख लगी है वो बड़े तिहाए भी ने और इस तो इलावा बहुत ज्यादा थके भी हुए ने पर ता भी कहंदे ने के प्रेम धारण करके रखिया है उन्होंने मानो के धीरज नू नहीं छड्या। सर्ब यार बल सुख सो बीती नहीं बिसाद पायो कब कोए। कवि जी लिखते ने कि माता गंगा जी दी सारी जड़ी उम्र है मानो के सुखां दे विच बतीत होई सी ऐसा कदे भी कोई समा नहीं सी आया कि माता जी नू इन्ना खेद इन्नी कठिनाई झलनी पे। गमन पंथ को क्यों कब की नस या ते अदक थकत पई सोए। क्योंकि माता गंगा जी नंगे चरणा दे नाल इन्नी दूर वाट कदे भी पैदल चल के नहीं सन गए इसे करके मानो के माता गंगा जी हुण बहुत ही ज्यादा थक चुके। नीठ नीठ कर आन पहुंची पाए सो बांचत हरखत होए। मसा मसा ही माता गंगा जी तुर तुर के घर पहुंचे ने पाए सो बांचत हरखत होए पर इस वास्ते बहुता ज्यादा खुश ने क्योंकि उन्हां दे मन दी जिहड़ी मुराद है ना जिन्हू लैण दे वास्ते गए सन ओ पूरी हो गई। कछु खेद को गिनती नहीं मन चिरं काल की चिंता खोए। क्योंकि चिरं काल दी मन दे विच जिहड़ी चिंता लगी हुई सी ओ चिंता दूर हो गई है इस करके माता गंगा जी उस थकान नू रता भी नहीं गिणदे ओदी विचार ही नहीं करदे। उशन युद्धक कर चरण पखारे दासी ब्रेंद करे सब सेव। हुण माता गंगा जी अपने घर पहुंच गए ने ते जिहड़ियां दासियां ने उन्हां ने फिर पानी नू गर्म कीता ते गर्म पानी दे नाल दासियां ने माता गंगा जी दे चरणा नू धोता हर एक प्रकार दी सेवा कीती। तब लो संध्या पीर अवस्त्यो कहत भाई भोजन लेहो जेव। कवि जी लिखते ने कि इस तरह करद्या करौंद्या संध्या हो गई है शामा पै गईयां ने जिहड़ा दूसरे पासे सूरज है ओ भी अस्त हो गया है ते जदों सूरज अस्त होया कहत भाई भोजन लेहो जेव। दासियां ने अर्ज कीती है माता गंगा जी दे चरणा दे विच कि माता जी हुण सूरज भी अस्त हो गया सवेर दा तुसी कुछ नहीं खादा किरपा करके हुण भोजन छक लो।
पत दर्शन कर आसन अचौगी करत उडीकण बैठी एव। जदों दासियां ने इस तरह अर्ज कीती कि माता जी प्रसाद पानी छक लो, ते माता गंगा जी कहन लगे नहीं, मैं अपने पति दा दर्शन करके ही आहार नूं छकांगी। कहन तो भाव है कि सतगुरु जी घर आउणगे, फिर मैं उन्हां दा दर्शन करांगी ते उस तों बाद ही आहार छकांगी। उन्हां नूं पहला छका के उडीकत बैठी एव, इस तरह कह के सतगुरु सच्चे पातशाह जी नूं माता गंगा जी उडीकण लगे। सुन सुन सदन आनंद मन ठान, इतने में आए गुरदेव। सुन सुन के सारे दा सारा जरा घर है वो बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा है। जेड़ा भी ये गल सुनदा है कि माता जी पुत्र दा वरदान लैके बाबा जी तो आए ने, हर कोई खुश हुंदा है। इन्ने चिर नूं कवि जी कहिंदे ने कि सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी घर आ गए। थित प्रियंक पर सत गुर होए, पुण प्रसंग पूछियो किम कीन। सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी आण के पलंग दे उत्ते बैठे ने, ते फिर सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने माता गंगा तो प्रसंग पुछना शुरू कीता है। कहिंदे ने हे गंगा किम कीन, ऐस वारी जदों तू बाबा जी दे चरणा दे विच गई ते की कीता। पानी बारता छोरते पुत्र खड़ग तारी बर दीन। माता गंगा ने सारी वार्ता सुनाउणी शुरू कीती खोल के, कहिंदी है जी पुत्र खड़ग तारी बर दीन, ऐस वारी सच्चे पातशाह मेरे मन दी मुराद पूरी हुई है। बाबा बुढ़ा जी ने मैनू ए वरदान दिता है कि हे माता गंगा तेरे घर दे विच खड़ग तारी पुत्र पैदा होवेगा। भाव के खड़ग दा भाव है तलवार, तलवार धारी तेरे घर दे विच पुत्र पैदा होवेगा, इस तरह वरदान दिता है। सेव बिलोक प्रसन्न पए अत अदक अदक कह बाक प्रवीण। माता गंगा जी कहिंदे ने कि हे सतगुरु सच्चे पातशाह जी, ऐस वारी मेरी सेवा नूं देख के बाबा बुढ़ा जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न होए, ते बहुता ही ज्यादा खुशी दे विच आण के उन्हां ने मेरे वास्ते बहुत ही वधिया वचन कहे। पीरी मीरी बरते दोनों, डील बिलंद सबल होए पीन। हे सतगुरु सच्चे पातशाह जी, इत्थे ही बस नहीं कि उन्हां ने मैनू ये गल कह दिती कि तेरे घर दे विच तलवार धारी पुत्र पैदा होवेगा। कहिंदी है कि बाबा जी ने यह भी आख्या है कि पीरी ते मीरी दा ओ मालक होवेगा और उस दे जिहड़ी डील डौल है ओ बड़ी वड्डी होवेगी। कहण तो भाव है कि कद काट दे विच ओ चंगे होणगे, सबल होए पीन, और इस तों इलावा बहुत ज्यादा ताकत वाले होणगे। कृपा आप की ते बार पायस, औचक पए शगन शुभ आए। माता गंगा जी सारी वार्ता सुना रहे ने, कहिंदे ने कि हे सतगुरु सच्चे पातशाह जी, तुहाडी कृपा दे नाल वरदान ते बाबा बुढ़ा जी तो प्राप्त होया ही होया, पर कहिंदी है कि नाल दी नाल अचानक ही जेड़े सारे दे सारे सगन सीना ओ भी बहुत ही ज्यादा उस वेले चंगे होए। कहिंदी है गरजियो कण हर चमकी तड़ता, तिनके देखत बिरद हरकाए। कहिंदी है कि वरदान देण तो पहला हे सच्चे पातशाह जी बहुत ही ज्यादा जोरदार बदल दी आवाज गूंजी, और इस तों इलावा कहिंदी है कि आकाश दे विच बहुत तेज उस वेले बिजली लिशकी। देख बिरद हरकाए, माता गंगा जी कहिंदे ने कि बदलां दी गरज नूं ते बिजली दी लिशक नूं देख के बाबा बुढ़ा जी बहुत ही ज्यादा खुश होए, ते उन्होंने फिर एक होर वचन कीता। बैठे तखत महद होए जोधा, रण प्रिया हने रिपण समदाए। सच्चे पातशाह बाबा जी ने आख्या कि ओ गद्दी दे उत्ते नहीं बैठेगा, ओ तख्त दे उत्ते बैठिया करेगा, बहुत वड्डा योधा होवेगा, रण दे विच ओदा बड़ा प्रेम होवेगा, भाव के युद्ध प्रेमी होवेगा, बहुते सारे रिपुआं नूं वैरियां नूं ओ मार देगा। गुण विशाल निज बंश बिरदावे,
गोर कर में अस सोते उप जाए। कहिंदे आ कि बाबा बुढ़ा जी ने आख्या कि गुणा दे विच बहुत विशाल होवेगा, अपनी वंश दे विच बहुता ज्यादा वादा करेगा। गुरु घर में अस सुत उपजाए, गुरु दे घर दे विच इस तरीके दा पुत्र पैदा होवे। सुनत प्रसन्न पाए गोरे अर्जन, महिमा संतन करें उचार। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखते ने, जदों माता गंगा जी ने सारी वार्ता सुनाई ते सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह सुन के बहुत ही ज्यादा प्रसन्न होए ते सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने उस वेले संतां दी वड्डी जिहड़ी महिमा सी ना उहदा उचारण कीता। सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी कहिंदे ने, शोषक स्थल जल पालमै पूरै, पूरन शोषक करै इक बार। सतगुरु सच्चे पातशाह जी कहिंदे ने कि बाबा बुढ़ा जी वर्गे होर भी जिहड़े साधु ने ना उह इस तरां दे हुंदे ने कि शोषक स्थल जल पालमै पूरै, जिहड़ी सुकी हुई जगह है उस नूं मानो कि जे चाहण ते इक पल दे विच ही भर देण। पूरन शोषक करै इक बार, ते जे ऐसे साधु संतां दी मर्जी होवे ते भरे दे भरे हुए तालाब नूं, भरे दे भरे हुए पानी नूं इक्को वारी सुका देण। रंक राव ते राव रंक ते, मृत जीवाए जीवत दे मार। सतगुरु सच्चे पातशाह जी साधुआं दी महिमा दा गायन करदे ने, कहिंदे ने कि रंकां नूं राजे बना सकदे ने, कंगालां नूं राजे बना सकदे ने, ते जिहड़े राजे ने उहनां नूं कंगाल वी बना सकदे ने, मरियां होयां नूं जिवा सकदे ने ते जीवदियां नूं मार सकदे ने। अचल चलावै चलत थिरावै, बाक अमिट है प्रगट संसार। कहिंदे ने हे गंगा, इह जिहड़ी गल है ना उह संसार दे विच बड़ी प्रगट है, बड़ी मशहूर है कि साधु ते संतां दे विच ऐसा बल हुंदा है, ऐसी ताकत हुंदी है कि जिहड़ियां ना चलण वालियां चीजां ने उहनां नूं चला दिंदे ने। कहण तों भाव है कि जिवें पहाड़ आदिक इक जगह दे उत्ते टिके रहिंदे ने, पर जेकर साधु संतां दी मर्जी होवे ते पहाड़ां नूं तोड़ देण, जिहड़ियां ना हिलण वालियां चीजां ने उहनां नूं हिला देण। चलत फिरावां ते कई जिहड़ियां चलण वालियां चीजां ने उहनां नूं इक जड़ वत करके रोक भी सकदे ने। हवा जिस तरीके दे नाल हमेशा गतिमान रहिंदी है, हवा नूं कोई रोक नहीं सकदा, पर बाबा बुढ़ा जी दे वास्ते ते उहनां दे वर्गे समदर्श जिन्ने भी साधु संत ने उहनां दे बारे गुरु जी कहिंदे ने कि साधु संतां दी एडी वड्डी महानता हुंदी है कि जिहड़ियां चलणियां चीजां ने उहनां नूं रोक सकदे ने, जिहड़ियां नहीं चलदियां उहनां नूं चला सकदे ने। वाक अमिट है, और इन्हां दे जिहड़े कहे हुए वाक ने ना उह अमिट हुंदे ने, जिन्हां नूं दुनिया दी कोई भी ताकत मेट नहीं सकदी। जिस तरह कि मैं पहलां भी अर्ज कर चुका हां कि गुरबाणी दे विच पाठ आउंदा है साध बचन अटलादा, कि साध दा आख्या होया जिहड़ा बचन है ना उह अटल है, उहनूं दुनिया दी कोई ताकत मोड़ नहीं सकदी। इस तरीके दे नाल उस वेले बाबा बुढ़ा जी दे वास्ते सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने उचारण कीता। इसे तरीके दे नाल गुरबाणी दे विच पाठ भी आउंदा है। सारंग राग दे विच कबीर जी लिखदे ने, जल ते थल कर थल ते कूआ, कूप ते मेर करावै, धरती ते आकाश चढ़ावै, चढ़े आकाश गिरावै, पेखारी ते राज करावै, राजा ते पेखारी, खल मूर्ख ते पंडित करबो, पंडित ते मुगधारी, नारी ते जो पुरख करावै, पुरखन ते जो नारी, कहो कबीर साधु को प्रीतम ते समूरत बलिहारी। कबीर जी लिखदे ने कि परमेश्वर ते परमेश्वर दे जिहड़े प्यारे साधु ने ना उह सारा कुछ कर सकदे ने, जेकर चाहण ते जल दी जगह दे उत्ते मानो के थल कर देण, जेकर उह चाहण ते थल दी जगह दे उत्ते पदरी समतल जगह दे उत्ते खूह बना देण, जेकर उह चाहण ते मानो के जिथे खूह आना उथे समीर वर्गा पहाड़ खड़ा हो जावे, जेकर उह चाहण ते किसे नूं कहिंदे ने कि धरती तों आकाश ते चढ़ा देण, इन्ना सत्कार ते मान दे देण, ते जेकर चाहण ते कहिंदे ने चढ़े हुए आकाशां दे विचों गिरा देण, थले सुट देण, जेकर साधु संत ते परमेश्वर चाहण ते भिखारी तों राज करा सकदे ने, जेकर उह चाहण ते राजा नूं भिखारी वी बना सकदे ने।
ਆਸਾ ਜੀ ਦੀ ਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਠ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਨਦਰ ਉਪੱਠੀ ਜੇ ਕਰੇ ਸੁਲਤਾਨਾ ਕਾਹ ਕਰਾਏ ਦਾ, ਜੇਕਰ ਪੁੱਠੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਲਟਾ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਰਾਜਾ ਤੇ ਭਿਖਾਰੀ, ਫਿਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਰਾਜਾ ਨੂੰ ਭਿਖਾਰੀ ਵੀ ਬਣਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਮੂਰਖ ਨੇ, ਜੇਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋਵੇ ਸਵੱਲੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਡਿਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਪੰਡਿਤ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਿਸੇ ਉੱਚੀ ਜਾਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪੰਡਿਤ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਗਿਆਨੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਡਿਤਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਪੰਡਿਤ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਜਾਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਪੰਡਿਤ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਗਿਆਨ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਹ ਚਾਹੁਣ ਤੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਮੂਰਖ ਨੂੰ ਗਿਆਨੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜੇਕਰ ਉਹ ਚਾਹੁਣ ਤੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਗਿਆਨੀ ਨੂੰ ਮੂਰਖ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਨਾਰੀ ਤੇ ਜੋ ਪੁਰਖ ਕਰਾਵੇ ਪੁਰਖਣ ਤੇ ਜੋ ਨਾਰੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੀ ਸਮਰੱਥਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾਰੀ ਤੋਂ ਪੁਰਖ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਪੁਰਖ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਨੂੰ ਨਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਕਹੋ ਕਬੀਰ ਸਾਧੂ ਕੋ ਪ੍ਰੀਤਮ ਤੇ ਸਮੂਰਤ ਬਲਿਹਾਰੀ। ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਬਲਿਹਾਰ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਐਸੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਤੋਂ ਔਰ ਐਸੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਪਿਆਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਦਾਸਾਂ ਤੋਂ, ਉਹਦੇ ਸਾਧੂਆਂ ਤੋਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਿਹਾਗੜਾ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵੀ ਕਥਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਰ ਕੀ ਗਤ ਨਹੀਂ ਕੋ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਛਿਨ ਮੈਂ ਰਾਓ ਰੰਕ ਕੋ ਕਰੀ, ਰਾਓ ਰੰਕ ਕਰ ਡਾਰੇ, ਰੀਤੇ ਭਰੇ ਭਰੇ ਸਖ ਨਾਵੈ, ਯਹ ਤਾਕਾ ਵਿਵਹਾਰੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਖਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਰੰਕ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਕੰਗਾਲ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਖਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਗਾਲਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜੇ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰੀਤੇ ਭਰੇ ਭਰੇ ਸਖ ਨਾਵੈ, ਯਹ ਤਾਕਾ ਵਿਵਹਾਰੋ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਹਾਰ ਹੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਨੀ ਹੀ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਖਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਭਰ ਦੇਣਾ ਤੇ ਭਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗ੍ਰੰਥਾਕਾਰ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਾਧੂ ਸੰਤ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਨੋ ਕੇ ਭਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਕਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸੁੱਕਿਆਂ ਨੂੰ ਭਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕੰਗਾਲਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜ ਬਖਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਕੰਗਾਲ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਮਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਵਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਹੈ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਵਡਿਆਈ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਅੰਤ ਸੰਤ ਕੋਈ ਨਾ ਪਾਵੇ, ਸੁਰ ਨਰ ਅਸੁਰ ਜਾਤ ਸਭ ਹਾਰ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹੇ ਗੰਗਾ, ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੇਵਤੇ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਸੁਰ ਨੇ, ਦੈਂਤ ਨੇ ਜਾਂ ਮਨੁੱਖ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਸਕਦੇ। ਸੰਤ ਹੁਕਮ ਕੋ ਫੇਰ ਨਾ ਸਕੈ, ਸਗਰੇ ਸਾਦਰ ਨੇ ਸਿਰ ਧਾਰ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੇ ਗੰਗਾ, ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੋੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸੰਤ ਬਚਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਤਾਕਤ ਵਾਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧਾਰਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਭਾਵ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਟਾਲਦੇ ਨੇ। ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਤਪ ਕੀ ਮੂਰਤ, ਆਤਮ ਗਿਆਨੀ ਗੁਣ ਘਨ ਸਾਰ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹੇ ਗੰਗਾ, ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਸਾਧੂ ਨੇ ਕਿ ਮਾਨੋ ਕੇ ਤਪ ਦੀ ਮੂਰਤੀ ਨੇ, ਆਤਮਾ ਦੇ ਗਿਆਨੀ ਨੇ, ਔਰ ਗੁਣ ਕਨ ਸਾਰ, ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਪਾਵੇ ਹੈ ਕਿ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹਨ। ਜੇਹ ਸੇਵੇ ਬਾਛਤ ਹੋਏ ਪ੍ਰਾਪਤ, ਦੁਖ ਦਾਰਦ ਕੀ ਦੁੰਦ ਬੇਦਾਰ। ਮਾਨੋ ਕੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸੇਵਣ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਤੇ ਦਲਿੱਦਰ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਤੇ ਆਦਿਕ ਗੁਣ ਬ੍ਰਿਧ ਕੇ ਬਰਨੇ ਸ੍ਰੀ ਮੁਖ ਆਪ, ਸੁਣ ਗੰਗਾ ਬੰਧਨ ਕਰੀ ਧਨ ਸਿੱਖ ਨਿਸ਼ ਪਾਪ। ਗ੍ਰੰਥਾਕਾਰ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਵਰਣਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮੁਖਾਰ ਬਿਨ ਤੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ। ਕਵੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸੁਣ ਗੰਗਾ ਬੰਧਨ ਕਰੀ ਧਨ ਸਿੱਖ ਨਿਸ਼ ਪਾਪ। ਸੁਣ ਕੇ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਜੀ ਨੇ
सतगुरु अर्जन देव सचे पातशाह जी दे चरण कमलां दे उत्ते नाले नमस्कार कीती है ते नाले आख्या है कि हे सतगुरु सचे पातशाह जी तन तुसी हो ते तन ही तुहाडे बनाए होए सिख ने जेड़े के निष्पाप ने पापा तो रहत। जन्म दर दरी घर बिखे कल पतरू जिम पाए तिम प्रसन्न गंगा पई चिंता सकल मटाए। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी एक प्रमाण देंदे ने कि जिस तरह कोई जन्म तो ही दलिद्री होवे गरीब होवे घर दे विच गरीबी होवे ते मानो कि उसनु कल्प दा रुख मिल जावे इस तरीके दी खुशी हुई है माता गंगा नु कि जिवें कल्प दा रुख मिल गया होवे ते सारी दी सारी जिहड़ी चिंता है ना माता जी दी खत्म हो गई होवे। कवि जीवन सिंह जी ने इस तरीके दे नाल इस घटना नु बयान कीता है कि किस तरह दी खुशी हुई है माता गंगा जी नु जदों उन्हां नु वरदान मिले। गंगा लै वरदान खुशी नाल परत पिछानू आई है जो महा भयानक रोगी नु दुख हरनी मिली दवाई है जो निरतन नु तन मिल जावे ते खुदयावंत आहार मिले नरकी नु जिवें स्वर्ग मिले ते साजन नु दिलदार मिले जो लाला दे वणज विचों है लाभ दी खुशी वपारी नु पहल प्रथमे पति मिलाप दी खुशी जिस तरह नारी नु भगतां नु दर्शन विष्णु दा हथ माल लगे ज्यो चोरा नु चकवे नु चढ़दे सूरज दी ते काली कटा दी मोरा नु जो चन चढ़े चकोर खुशी जो चन चढ़े चकोर खुशी ते जट पक्की होई हाड़ी ते खुशबू दियां लपटां लैंदा ए ज्यो पौर खुशी फुलवाड़ी ते ज्यो नरदा सिद्धियां पईयां ते है हुंदी खुशी जुआरी नू ज्यो थका पैदल जांदा कोई खुश होवे लै असवारी नू चंद्रमा पूरन माशी दा चंद्रमा पूरन माशी दा तक सागर चढ़े दुआले आ त्यों गंगा माता दे मन विचों खुशियां ने लै उछाले आ जो वदे गरेड मुलाजम दा जो वदे गरेड मुलाजम दा ते सिख नू गुरु दीदार होवे जो शहजादी सो अंबर दे विच गलपति दे पौंदी हार होवे जो पहलवान जित कुश्ती नू बारक नू मां दा सीर मिले जो बूंद स्वांत पपीहे नू ते प्यासे ताई नीर मिले खुश हुंदा चंगिया नंबरां ते खुश हुंदा चंगिया नंबरां ते विद्यार्थी होवे पास जिवें जो मणि प्राप्त नाग करे मुर्दे नू मिलन सुहास जिवें जो महाविकर्मी पापी कोई जो महाविकर्मी पापी कोई सतगुर तो आन ज्ञान लवे जोगी दा दसम द्वार खुले ते सूरमा जित मैदान लवे टुंडे हथ ते पैर पिंगले टुंडे हथ ते पैर पिंगले अंदले नेत्र जोत मिले गूंगा ज्यो शब्द अलाप लवे ते बोले कान सरोत मिले पकदी खेती ते बारिश ज्यो पकदी खेती ते बारिश ज्यो रुड़ दे नू बेड़ी मिलदी ए इना सब खुशियां तो वद के अज खुशी गंगा दे दिल दी ए इना सब खुशियां तो वद के अज खुशी गंगा दे दिल दी ए। कवि जीवन सिंह जी ने इस तरीके दे नाल इस गल नू बयान कीता है मानो के जरा भयानक रोगी है जेकर उस नू चंगी दवा मिल जावे ते उहदा रोग दूर हो जांदा है इस तरह उह खुश हो जांदा है। कहिंदे ने कि जे निरतन नू गरीब नू पैसे मिल जान ते उह बड़ा खुश हुंदा है इसे तरीके दे नाल मानो के खुशी है माता गंगा नू। बहुत सारे प्रमाण दिते ने कि जिवें चन चढ़े नू वेख के चकोर खुश हुंदा है इस तरह खुश होई है माता गंगा।
होर बड़े प्रमाण दिते ने कि जिवें पक्की हुई हाड़ी दी फसल नूं दे के जट खुश हुंदा है, इसे तरह खुश हुई है माता गंगा। भाव के बहुत सारे प्रमाणा दे नाल अपनी इस गल नूं कवि जी ने सिद्ध कीता है कि इस तरह की खुशी मिली है माता गंगा नूं। हुण ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी ने सिर्फ एक प्रमाण दिता है कि जिवें दलिद्री नूं कल्प दा रुख मिल जावे ना, इस तरह की खुशी हुई है माता गंगा। पत को आसन अचाए परम प्रेम बैठी निकट, अपने पति नूं भाव के सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी नूं पहला माता गंगा ने प्रसाद पानी छकाया है, बड़े प्रेम दे नाल आप लागे बैठी रही। पौने आपन मुख पाए चित चिंता काटी बिकट, अपने पति नूं सतगुरां नूं पहला हार छकाउण तों बाद फिर माता गंगा जी ने आप प्रसाद पानी छकिया है। चित दी जिहड़ी चिंता है ना, जिहड़ी कि बहुत कठिन सी, उह इस वेले सारी दी सारी दूर हो गई। निस मैं आनंद मान सुपत जथा सुख हुए रहे, तीन पद बंधन ठान कवि संतोख सिंह गुण कहे। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखते ने इस तों बाद रात दे वेले बड़े आनंद नूं तारण करके, बड़ी खुशी नूं तारण करके सतगुरु सच्चे पातशाह जी भी विराजे ने, माता गंगा जी भी सुते ने। कवि जी कहिंदे ने कि ऐसे सतगुरां दे ते माता जी दे चरणां दे उते मैं नमस्कार करके उन्हां दे गुणां दा गान करदा। इस जगह दे उते कवि जी ने अपने इस अध्याय दी समाप्ति कीती है ते नवे अगले अध्याय दा प्रारंभ करदे ने कवि जी एक दोहरे दे नाल। श्री अर्जुन और गंग जुत परम प्रसन्न सो होए, चहत पुत्र बड़ तेज मैं जेह समदुती ना कोए। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखते ने कि सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह इस तो इलावा माता गंगा जी दोवे दे दोवे बहुत ही ज्यादा प्रसन्न ने, मानो के दोवां दे मन दे विच इह चाह है के वड्डे तेज वाला साडे घर दे विच पुत्र पैदा होवे जिस दे समान दूजा कोई ना होवे। ब्रिद बार पाए गंगा गर्भ तरयो है तब, दंपत आनंद पाए दास यार दास गन। कवि जी लिखदे ने के समा पा के बाबा बुड्ढा जी दे दित्ते हुए वरदान दे फल स्वरूप माता गंगा जी ने गर्भ नूं धारण कीता है। जदों माता गंगा जी ने गर्भ नूं धारण कीता ते मानो के सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह ते माता गंगा जी दोवे बहुत ज्यादा खुश होए ने। इस तों इलावा दासी अर दास गण, सतगुरां दे दास ते दासियां ओह वी सारे बड़े खुश ने। और हितकारी सो प्रसन्न पए पारी सुन, गुरु अवतारी प्रगटे गो जिस जास गण। इस तों इलावा कवि जी कहिंदे ने के गुरु घर दे जिहड़े हितकारी सन ओह वी बड़े प्रसन्न होए ने, सारिआं दे मन दे विच इह विचार है कि गुरु अवतारी प्रगटे गो जिस जास गण, भाव के जिस दा बहुत जस होवेगा ऐसा गुरु अवतार धारण करेगा। होएगी बधाई हम बांछत को पाई, तब लहंग दरस कर पूरन की आस गण। सारे सोचदे ने कि जदों सतगुरां दे घर दे विच सुपुत्र जन्म लवेगा बड़ियां वधाइयां होणगीआं, असीं मन पाउंदियां मुरादां सतगुरां तों मंगांगे, इस तों इलावा आउण वाले साहिबजादे दा दर्शन करांगे, पूरन की आस गण। इस तरीके दे नाल मानो के सारिआं दी जिहड़ी आशा है ना ओह पूरन होएगी। बढ़ेंगे बिलास गण हेरेंगे प्रकाश गण, शत्रु है वदास गण लहेंगे विनाश गण। कहिंदे ने के बहुते ज्यादा खुशियां दे खेड़े वधनगे, बहुता ज्यादा प्रकाश होवेगा, शत्रु हवें उदास गण। ते कहिंदे ने बहुते ज्यादा जेड़े गुरु घर दे वैरी ने ना ओह उदास होणगे, लहेंगे विनाश गण, ते बहुते सारे गुरु दे जेड़े दुखी ने ना ओह विनाश नूं प्राप्त करन। संतन की महिमा अनंत ही बिचारे चित, साम भगवंत के मिलेंगे अंत ताहे सो। संतां दी जिहड़ी महिमा है ओह अनंत है, जिहड़ी के किसे भी गिणती मिणती दे विच नहीं है। इस तरह सारे ही विचारां विचारदे ने, साम भगवंत के मिलेंगे अंत ताहे सो। हुण बाबा बुड्ढा जी दे वास्ते सोचदे ने गुरु के घर दे प्रेमी सिख
के मानो के भगवान दे समान ने। बाबा बुढ़ा जी मिले गए अंत तां ही सो ते अखीर दे वेले मानो के भगवान दे विच ही ए लीन होणगे। गुरु यार जन और तारियो जो उचारियो श्राप ताको सत हण बणहीन फल नाहे सो। हुण ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखदे ने एक पासे बड़िया खुशियां ने बड़े मंगल ने पर दूसरे पासे सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी जो अंतर जामी ने उन्हां ने उस श्राप नू याद कीता है जिहड़ा के माता गंगा जी नू पहला बाबा बुढ़ा जी ने दिता सी। हीन फल ना है सो पुत्र ते प्रथम पण्यो प्रथम ही भोग्यो जाए योगता यही है। हुण सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी कहिंदे ने के पुत्र दा वरदान ते बाद दे विच मिलिया है पहला श्राप मिलिया है इस करके श्राप नू भोगना भी उसे तरह पवेगा के पुत्र दा जन्म ते बाद दे विच होवेगा पहला दिता होया जिहड़ा श्राप है ना ओ भोगना पवेगा बाद दे विच पुत्र पैदा होवेगा योगता यही है। हुण सतगुरु सच्चे पातशाह जी अपने मन ही मन दे विच विचारदे ने के योग गल ते यही होवेगी। दुख सुख सेवै चाहे सो बचन अमिट है उपाय ते ना हट है अनेक ही पलट है ना मिटै लटकाए सो। हुण सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी सोचदे ने के अनेक ही तरह बदलीए ते लटकाइए भाव देरी पाइए पर ओ जिहड़े बचन आखे होए ने ना ओ किसे भी तरीके दे नाल मिट नहीं सकदे। हुण सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी विचारदे ने के जिहड़ा बाबा बुढ़ा जी ने श्राप दिता होया ना ओ ते किसे भी तरीके दे नाल मिट नहीं सकदा। असीं ए कर सकदे आ के कुछ देरी कर सकीए पर देरी करन दा की फायदा क्योंकि ओ मिट नहीं सकदा। हुण सतगुरु सच्चे पातशाह जी इस गल नूं विचारदे ने के पहला श्राप मिलिया पहला उस दा निपटारा कर लिए ते पुत्र दी खुशी बाद दे विच ही मनावांगे। इतन में सोद सुन सुलही को आगमन बाहनी सहंसर पंच संग पट पीर की। ते सतगुरु सच्चे पातशाह जी जेडे के सृष्टि दे मालक ने उन्हां ने उसे तरीके दी व्योंत बना दित्ती है एक विधि बना दित्ती है के बाबा बुढ़ा जी दा श्राप किस तरीके दे नाल पूरा होवे। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखदे ने कि इन्ने चिर नूं किसे ने खबर आण के सुनाई है सतगुरां नूं के जो सुलही खां है ओ भारत दे विच आया है। बाहनी सहंसर पंच संग पट भीर की कहण तों पावै के सैना 5000 नाल सूरमियां दी लै के जिहड़ा सुलही खां है ना ओ आया। पृथ्वी को मीत तां पै पत्र का पठाए नीत हम को या नीत पई रीत ना गहीर की। हुण पृथ्वी दा मित्र है पृथ्वी दा सुलही खां दोस्त है इस गल दा पिछे इतिहास दे विच जिक्र आया है। कहिंदे ने के रोज नित्ता प्रति अपनियां जिहड़ियां चिट्ठियां ने ओह लिख लिख के सुलही खां दे वल भेजदा रहा सी पृथ्वी जिहदे विच पृथ्वी ने लिखिया सी हमको अनीत पई रीत ना गहीर की के मेरे नाल अनीति दी गल होई है मानो के ए कोई वड्डे आदमियां दी रीति दी गल नहीं होई। की लिखिया सी जेठो मैं सो बैठो रहयो लगने इकट्ठो तन नेन गुरियाई ना सहाय तुहे वीर की। अपने मित्र नु अपने दोस्त नु सुलही खां नु लिखिया है के मैं ते सतगुरु रामदास सच्चे पातशाह जी दा वड्डा पुत्तर सी गुरियाई ते मेरा हक बनदा सी पर कहिंदा है के मैनू गुरियाई नहीं मिली छोटा जिहड़ा मेरा भरा है ना ओ गुरियाई नूं ते तुहानूं इकट्ठा करके बह गया सहाय तुहे वीर की जिहदे विच लिखिया सी के हे मित्र सुलही खां मैनू तेरी सहायता दी लोड़ है तू मेरी सहायता कर ते मेरे भरा नूं कैद कर या मार पर गुरियाई मैनू दवा। इस तरीके दे नाल जिहड़ा वार्तालाप सी ना ओ लगातार देर तक चलदा रहा सी पृथ्वी दा और सुलही खां दा। सुलही खां पठान जवान उमरे बादशाह वल्लों कारदार पाई एह पंजाब दे टके उगराउंदा सी रेंदे नाल पैदल असवार पाई। चौथे सतगुरां दे वेले पृथ्वी चंद वी हैसी बनिया खुद मुख्तियार पाई पैसा टका रहिंदा एदे पास बहुता
खर्च करदा बेशुमार पाई मेल रखदा सी नाल हाकमां दे मेल रखदा सी नाल हाकमां दे है सी बड़ा चलाक हुशियार पाई उस वेले तो एह बनिया आए रहा पृथ्वी चंद दा खासगी यार पाई गुर गद्दी ना इस नू मिली जद तो दिल विच खा के वड्डी खार पाई सुलही खां ताई रिहा हाल लिखदा रोने रोंदा रिहा अपार पाई मेरी कर इमदाद लै दे गद्दी मेरी कर इमदाद लै दे गद्दी गुर अर्जन नू फड़ मार पाई देंदा रहा दिल बरी ओ एस ताई आवां जदों पंजाब विचार पाई तेरे वैरी नू फड़ के मार देवां तेरे वैरी नू फड़ के मार देवां गुर गद्दी ते तैनू बैठार पाई पूरी यारी दा हक करतार सिंगा करा हौसला रख तू पार पाई बड़िया चिट्ठियां लिखिया सन पृथ्वी ने सुलही खां नू के तू मेरा यार है अपनी यारी दी लाज नू निभा ते उसने भी अपनी चिट्ठियां दे द्वारे लिखिया सी के तेरे वैरी नू फड़ के अर्जन नू मार देंगा ते तेनू उस दी जगह दे उते गुरियाई ते बिठा देवांगा सुलही खां ने लिखिया सी के मैं अपनी यारी दा हक अदा करके रखांगा तू जरा हौसला रख इस तरीके दे नाल मानो के पृथ्वी दा और सुलही खां दा बड़े चिर तो मेल मिलाप से और इस वेले सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने ओ विधि बना दिती है के सुलही खां 5000 सूरमियां दी भीड़ नू फौज नू नाल लेके इस पासे आए ऐसे सुन आयो संग अदक समाज ले आयो जेन केन रीत लीन आग्या जहांगीर की हुण ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखदे ने के जिवें ना किवें उहने बादशाह जहांगीर तो आग्या लई है और इस पासे वड्डे समाज नू वड्डी फौज नू नाल लैके सुलही खां पहुंचे किन सखुटाई गोर अर्जन बांध लेऊं रामदासपुरा लूट देऊं मैं सजाए को कवि जी लिखदे ने किस तरह दी खोटी नीत सुलही खां ने धारण कीती हुई है के गुरु अर्जन नू बन लवांगा ते उन्हां दी नगरी जिहड़ी रामदासपुरी है ना उस दे विच लुट मचा देंगा देऊं मैं सजाए के गुरु अर्जन नू फड़ के मैं बन के सजा देवांगा मीत पर कर उपकार को सिधार कर आयो रे सतार कहले यानी समदाय को सोचा है सुलही खां ने कि मेरा जरा मीत है मेरा जरा मित्र है पृथ्वी मैं ओदे ते वड्डा उपकार करांगा ओदे कार्ज नू सिद्ध करांगा आयो रिस धार कह ले अनि समुदाय कह इस तरह कवि जी लिखदे ने कि गुस्से नू धारण करके फौज नू नाल लैके सुलही खां पहुंचे सारो पेव सुनियो गुर देव समो जान लेव आए अहं मेव जोत जमन खुदाए सो ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखदे ने पर दूसरे पासे सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी ने सारे भेद नू जान लिया है के अहम मेह दे समेत हंकार दे समेत जिहड़ा जमण है ना जिहड़ा मुसलमान ए सुलही खां है ना ए मानो के कुददा होया आ रहा है होए फल श्राप को अवसत है आप को समेत हो संताप पर पाजर सथाए सो सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी सोचदे ने कि हुण जिहड़ा श्राप है ना उसका फल मिलन लगा है और अवश्य रूप दे विच ए श्राप दा फल भोगना पवेगा परे भाजर सथाए को हुण मानो के सानू बड़ी छेती दे नाल ही भजना पवेगा हुण बाबा बुढ़ा जी ने जिहड़ी भाजर दी गल कीती सी ना ओह भाजर गुरु जी सोचदे ने पौनी ही पैनी है इथों निकलना ही पैना इस तरीके दे नाल उस वेले वापरे टके लैण पंजाब दे हाकमा तो चढ़ दिल्लियों ओ सुलही खान आया गुरु अर्जन नू फड़ मार देवा
पक्का रख के दिलों निशान आया। खुल गया ए पहला ही भेद सारा, खुल गया ए पहला ही भेद सारा। मंदी नीत करके बेईमान आया। पृथ्वी चंद आनंद करतार सिंगा, गद्दी मिले यकीन महान आया। सुलही खां दे आने नूं सुन के पृथ्वी चंद बड़ा खुश है कि गद्दी मिलेगी, यकीन आ गया मेरी सहायता दे वास्ते पहुंचा। पर दूसरे पासे करतार सिंह जी क्लास वाली लिखदे ने कि सतगुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी नूं इस भेद दा पता लग गया ते उन्होंने उत्थों जाण दी तैयारी की। घर को समाज लाद नरण बिसाद पयो, चले गुरु अर्जन त्रास तारस सहन के। कहिंदे ने कि घर दा सारा जिहड़ा साजो समान सी ਉਹ ਲੱਦ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਨਰਨ ਵਿਸਾਦ ਪਇਓ। ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਚੱਲੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਤਰਾਸ ਤਰ ਸਹਿਣ ਕੇ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸੁਲਹੀ ਖਾਂ ਦੀ ਸੈਨਾ ਤੋਂ ਡਰ ਕੇ ਤਰਾਸ ਨੂੰ ਤਾਰਨ ਕਰਕੇ ਉਥੋਂ ਨਿਕਲਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ। ਨਗਰ ਕੇ ਸੰਗ ਨਰ ਚਲੇ ਹੈ ਦੁੱਖ ਤੇ ਔਰ, ਪ੍ਰੀਥੀ ਕੋ ਗਾਰ ਦੇ ਤੇ ਸੁਣ ਕਰ ਐਨ ਕੋ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਸੁਲਹੀ ਖਾਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਵੱਡੀ ਫੌਜ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਏਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਟਾਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹੀ ਇੱਥੋਂ ਚਲੇ ਜਾਈਏ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਰ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕਰਕੇ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਸੰਗ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਪਏ ਨੇ। ਪ੍ਰਿਥੀ ਕੋ ਗਾਰ ਦੇ, ਪ੍ਰਿਥੀ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹੋਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸੁਨੇ ਕਰ ਐਣ ਕੋ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਸੁਨਿਆ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੁਲਹੀ ਖਾਨ ਦੁਆਬੇ ਦੇ ਵਿਚ ਆਇਆ, ਇਧਰ ਸਮੇ ਦੇ ਤਾਈ ਵਿਚਾਰ ਗੁਰਜੀ, ਬਾਬੇ ਬੁੱਢੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਰਾਪ ਕਰਨਾ, ਇਥੋਂ ਹੋ ਪੈ ਝੱਟ ਤਿਆਰ ਗੁਰਜੀ। ਸਭ ਮਾਲ ਅਸਬਾਬ ਬਣਾ ਕਰਕੇ, ਲੱਦ ਗੱਡਿਆਂ ਵਿਚ ਸੰਭਾਰ ਗੁਰਜੀ, ਤੁਰਨ ਲੱਗੇ ਤੇ ਚੱਕਦੇ ਕਈ ਵਾਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਚੱਲੋ ਕਰਤਾਰ ਗੁਰਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਉਥੇ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਰਹੀਏ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਉਥੇ ਨਾਲ ਰਹੀਏ, ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ ਸਾਡਾ ਸਾਂਭਣ ਹਾਰ ਗੁਰਜੀ। ਕਈ ਘਰ ਹੋ ਪਏ ਤਿਆਰ, ਉਵੇਂ ਕਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਗੁਰਜੀ। ਭਾਜਣ ਕਰਕੇ ਚੱਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਭਾਜਣ ਕਰਕੇ ਚੱਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਗੁਰਜੀ, ਰੱਖ ਪੱਛਮ ਰੁਖ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘਾ, ਚੱਲ ਪਏ ਸਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਗੁਰਜੀ। ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਲਾਸ ਵਾਲੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਜਣ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਰੁਖ ਕਰਕੇ ਪੱਛਮ ਦੀ ਦਿਸ਼ਾ ਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪਣੇ ਸਾਜੋ ਸਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੰਪਾਦਕ ਨੇ 2-4 ਸਤਰਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਪੜ ਕੇ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ। ਆਪਣੀ ਰੱਖਿਆ ਦੇ ਲਈ ਆਤਮ ਬਲ ਨਹੀਂ ਵਰਤਣਾ, ਇਹ ਅਸੂਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਵਰਤਿਆ। ਸਧਾਰਨ ਇਨਸਾਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਲ ਕਰਨੇ ਲਈ ਆਪ ਉੱਠ ਕੇ ਉਥੋਂ ਚਲੇ ਗਏ। ਦੂਸਰਾ ਇਸ ਵਿਚ ਭੇਦ ਇਹ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪ ਮਹਾਂ ਤਿਆਗੀ ਸਨ। ਪ੍ਰਿਥੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਮਦਾਸਪੁਰੇ ਤੋਂ ਆਪ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਮੈਂ ਫੇਰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕਾਂਗਾ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਉਹ ਘੜੀ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿ ਜਿਸ ਵਿਚ ਨਗਰ ਦਾ ਘਰ ਬਾਰ ਲੁਟੀਵੇ ਤੇ ਇਸਤਰੀਆਂ ਆਦਿ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਖਤਰੇ ਵਿਚ ਪਵੇ, ਕਿਨਾਰਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਪ੍ਰਿਥੀ ਨੂੰ ਖੁੱਲਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਖੋਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਥੋਂ ਹਟ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਅੱਗੇ ਹੋਰ 2-4 ਸਤਰਾਂ ਲਿਖਦੇ ਨੇ। ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਵਡਾਲੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਪੱਛੋਂ ਕੁ ਦੇ ਰੁੱਖ ਨੂੰ 4 ਕੁ ਮੀਲ ਦੀ ਵਿੱਥ ਤੇ ਹੈ। ਪੁਰਾਣੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁੰਬਦ ਹੇਠ ਵੱਡਾ
थड़ा अवतार स्थान हुण तक है। पिंडों बाहर एक गुरुद्वारा छेवें गुरां दा दमदमा है ते मीर को परे छिहरटे दा खूह है। मंदिर है जिथे बसंत दा मेला हर साल लगदा है। इथे बहुत सारी जिमी सतगुरां दे वेले दी सी जिस पर हुण जिमीदार काबज सुनी दे हन। संपादक ने भी जिक्र कीता है कि बहुत सारी जमीन सी उथे पर ओ जमीन हुण गुरु के घर दे विच नहीं है, मानो के जिमीदार ओदे ते कब्जा कर चुके हैं। मेरा सिर्फ कहण तो पावे सी कि संपादक ने 2-4 सतरां ए ध्यान देण दे योग लिखियां सन, ओह मैं साध संगत दे सन्मुख पढ़ के सुनाईयां। ग्राम है वडाली तहां जाए के प्रवेश पाए, बसे हैं अशेष कीन सैन जाए रैन को। ग्रंथाकार भाई संतोख सिंह जी लिखदे ने के वडाली नां दे पिंड दे विच सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने प्रवेश कीता है, सारे दे सारे उत्थे ही गए ने ते रात नूं बतीत कीता। गुरु गुण गावे सतनाम सब त्यावे, सिख संग सुख पावे जो अलावे हमें पैना को। गुरु दे गुणा दा गान करदे ने, सच्चे परमेश्वर दे नाम नूं ध्यांदे ने, उस दा जाप करदे ने, सिख संग सुख पावे। सतगुरां दे नाल जिन्ने भी सिख ने ਉਹ ਮਾਨੋ ਕੇ ਸੁਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਨੇ। ਯੋਂ ਅਲਾਵਾ ਹਮੇ ਭੈ ਨਾ ਕੋ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਹਾਂ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ। ਸੋਲੀ ਹੀ ਜਮਣ ਆਇਓ ਪ੍ਰਿਥੀਏ ਨੇ ਸੁਣ ਪਾਇਓ, ਸੰਗ ਚਮੂ ਲਿਆਓ ਪਾਇਓ ਹੇਤ ਮੇਰੋ ਆਵਣੋ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਕਵੀ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪ੍ਰਿਥੀਏ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਕਿ ਸੁਲਹੀ ਖਾਂ ਫੌਜ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਾਨੋ ਕੇ ਸੋਚਿਆ ਪ੍ਰਿਥੀ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਮੇਰੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਸੈਨਾ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਮਾਨੋ ਕੇ ਮੇਰਾ ਮਿੱਤਰ ਸੁਲਹੀ ਖਾਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ। ਕੱਲ ਨੂੰ ਗ੍ਰੰਥਾਕਾਰ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਅਗਲੀ ਕਥਾ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨਗੇ, ਮੈਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਅਰਜ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਗੇ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੋਵੇਗੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਰਤੇਗੀ। ਅਜਿੰਨੀਆਂ ਹੀ ਅਰਜ਼ਾਂ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਥਾ ਨੂੰ ਵਿਸਰਾਮ ਦੇ ਕੇ ਸਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਚਕਾ। ਹੇ ਅਚੁੱਤ ਹੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਅਬਿਨਾਸੀ ਅਗਨਾਸ, ਹੇ ਪੂਰਨ ਹੇ ਸਰਬ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਪੰਜਨ ਗੁਣ ਤਾਸ, ਹੇ ਸੰਗੀ ਹੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੇ ਨਿਰਗੁਣ ਸਭ ਟੇਕ, ਹੇ ਗੋਬਿੰਦ ਹੇ ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਜਾ ਕੇ ਸਦਾ ਵਿਵੇਕ, ਹੇ ਅਪਰੰਪਰ ਹਰ ਹਰੇ ਹੈ ਪੀ ਹੋਵਨ ਹਾਰ, ਹੇ ਸੰਤਾ ਕੈ ਸਦਾ ਸੰਗ ਨਿਧਾਰਾ ਆਧਾਰ, ਹੇ ਠਾਕੁਰ ਹੋ ਦਾਸ ਰੋ ਮੈਂ ਨਿਰਗੁਣ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਨਾਨਕ ਦੀ ਜੈ ਨਾਮ ਦਾਨ ਰਾਖੋ ਹੀ ਐ ਪਰੋਇ, ਯਾਹੀ ਕੁਲ ਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਇ ਤਾਹੀ ਕੁਲ ਕੋ ਨਾਮ, ਕੁਨ ਦਵਾਦਸ ਗੁਰਿੰਡ ਕਉ ਮੇਰੀ ਹੈ ਪ੍ਰਣਾਮ।